भरा है भाई। ये तो गाइस आज इंदौर क्षेत्र में हुई है भारी बारिश और आपका भाई दिखाएगा आज आपको नंदबाग का माहौल की बारिश में नंदबाग कैसा हो जाता है। बहुत भयंकर हो जाता है। ये देखो घर से निकल गई है गाड़ी हमारी और ये अपना छाता अपना वही तो पूरा गीला हो गया। कोई बात नहीं, बाकी ठीक है। ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये करे ये गड्ढे में नंदबाग है, नंदबाग में गड्ढे नहीं है यहाँ। मैं भी उड़ाऊंगा इन पे। नहीं नहीं मत कर, वरना बंद हो जाएगी। देख सकते हो भाई आप, बहुत भयंकर पानी है। भारी बरसात, भारी बारिश हो गई। ये नंदबाग क्षेत्र है बाड़ंगा। ओए कबूतर, भारी बारिश का माहौल है भाई। वो गाड़ी दिखा, गाड़ी डूब रही अपनी। गाड़ी डूब गई है गाइस आपके भाई की। इतना नहीं भरा यार, और भरा है भाई। गाड़ी डूब गई आपके भाई की। ये अपनी छतरी, पप्पी वाली छतरी अपनी। ओ भरा रे, ये देखो गाइस गाड़ी डूब गई है। गाड़ी चला, ओए बात चुप गई। और टायर घूम रही है गोल हवा में। देखना यार, रेस पकड़, ब्रेक में दबा लेना। ओ गड्ढे में गाड़ी में गड्ढा। ओ चलो। ओ पानी देखो भाई, ये ओ इधर उधर ले बच गए। ओ देख। अब देखना बहन की चूत। देखो भाई, ओए बंद हो जाएगी, अब गाड़ी बंद हो जाएगी। गाड़ी बंद हो जाएगी, अब लोडिंग चल रही। ये देखो भाई गाड़ियां भे गई कितनी। ये अंकल की गाड़ी बंद हो गई। वो अपनी गाड़ी तो सुपर है, रॉकेट है अपनी तो। ये आ गए हम अपनी मंजिल पे। उम्बिया चाय पिलाएंगे माए भाई। उम्बिया की चाय के लिए इतना स्ट्रगल करके आया तुम्हारा भाई। दीटू पप्पी वाला चाहता, इसकी पप्पी ले लो भाई। अब निकल गए हम चाय वाय पी के विनायक से, और ये भाई को जरा नंदबाग चौराहे पे छोड़ना है। ये अपना जाता, ये जनता रेनकोट पहन के जा रही है। चलो ये देखो नंदबाग का नाला देख सकते हो भाई, पूरा पानी तो अच्छा खासा भरा हुआ है। ये देखो गाड़ियां कैसी डूब रही है आधी। ये ओए बच्चे भीगते हुए, बारिश का आनंद लेते हुए सब कह रहे चीको चोटते हैं। ये पानी देख सकते हो आप, बारिश तो बहुत भयंकर हो रही है। मैं मुंह में ले रहा भाई, मजा आ रही है इसको मुंह में ले रहा। तो 200 है ही नहीं ना भाई, 50 रुपए बढ़े हैं दोनों फीवर। नीचे रेनकोट और ऊपर रेनकोट। ये सारे नाबालिग है। गाड़ी चालू नहीं हो रही गाइस हमारे भाई की। हो गई यार ये नाले पे। क्यों? जय श्री महाकाल। जय श्री महाकाल। में अगली बारिश में